तो दोस्तों ये हमारा लाइनमैन साहब है और इन्होंने ये पाइप फिटिंग करेली है। देख रहे ना दोस्तों, ये कितने कम उम्र में काम सीख गया है और लाइट फिटिंग का काम पूरा करता है। ये पाइप फिटिंग उसने करेली। एक रूम में एक फैन बॉक्स दिया है और 6 डब्बे दी हुई और गैलरी में 3-3 डब्बे दी हुई और इसमें 4 डब्बे दी हुई, एक फैन बॉक्स है।